आजकल की सारी इंडियन बाइक्स में हेडलाइट इतनी वीक क्यों है? इंडियन मार्केट में मेजॉरिटी ऑफ बाइक्स में दुनिया भर की टेक आ चुकी है टू इंप्रूव राइड क्वालिटी, परफॉर्मेंस एंड क्या कुछ। बट जैसे ही अंधेरा होता है तो रात में हर एक राइडर विजिबिलिटी के लिए स्ट्रगल करता है। अब इसमें पहला सजेशन होता है कि फॉगलाइट्स लगवा लो या फिर बल्ब चेंज करवा लो। अब फॉगलाइट्स लगवाने पे पुलिस पकड़ लेती है और बल्ब चेंज करने पे कुछ खास फर्क पड़ता नहीं विजिबिलिटी में। और हाईवेज की विजिबिलिटी और रोड्स की जिस तरीके से हालत है उसमें तो खैर हम क्या ही बोले। सबसे बढ़िया बात तो ये है कि हाई बीम पे चलाने से टू व्हीलर वालों को चलान मिलना शुरू हो गया है। एक तो विजिबिलिटी वैसी कम है, ऊपर से तुम कटवाओ अपना चलान। इंडियन मोटरसाइकिल मैन्युफैक्चरर्स को सबसे ज्यादा नीड है एक बेटर हेडलाइट या लाइटिंग सिस्टम डेवलप करने की, ताकि एक राइडर की नाइट विजिबिलिटी इंप्रूव हो जाए एंड उसकी जान रोड पे सेफ रहे। बाकी राइड सेफ एंड सी यू नेक्स्ट वन।